ये शाम के 5 बजे से यहाँ झमाझम बारिश हो रही है देहात में और साथ में लाइटिंग भी हो रही है। तो देखिए कैसा मौसम हो रखा है। ये देखिए झमाझम बारिश हो रही है देहात में। देखिए दोस्तों लाइटिंग हो रही है भयंकर की। देहात में इस तरह की लाइटिंग हो रही है। साथ में हमारे सब लोग सामने के और लाइटिंग होने की तैयारी में है बिल्कुल। फूल भी भीगते पूरे